कहाँ से जा रहे हैं पता? कहाँ से? मंदिरों को बीचों बीच से, यानी आधे मंदिर इधर और आधे मंदिर इधर छूट जाएंगे। ठीक, तो हम जाएंगे भैरव मंदिर में। लास्ट तो फर्स्ट तो लास्ट तो कुबेर मंदिर है ना, वो नहीं, बाउंड्री के अंदर की बात है। बाउंड्री के अंदर। हाँ, जो इसकी पूजा का नियम है। तो हम जाएंगे भैरव मंदिर में, वहाँ पर आपकी रेल परिक्रमा हो जाएगी प्लस पूजा हो जाएगी। ओ ओ, बीच में कहीं रुकना भी नहीं हुआ इसमें। अब पूजा कर लो, इसके बाद आप घूमो फिरो कुछ करो। आओ हरदा, ओ हरदा जाओ। ये हैं भैरव जी, सामने जो माला टंगी है, इनके दर्शन कर लो बस। सामने जो बैठे हैं माला वाले बाबू में क्या